नमस्कार, मुक्तास किचन में आप सबको स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लाई हूँ गाजर, भुट्टे और टमाटर की सूप। इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल मुक्तास किचन को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो उसके लिए है 2 गाजर है, 1 कटोरी भुट्टे है और 2 टमाटर और 1 इंच अदरक और 1 प्याज, क्रीम है, बटर है। तो सबसे पहले इसको हम भून लेते हैं। कढ़ाई गरम हो गया है, बटर डाल देते हैं 1 चम्मच फुल। बटर को जलाना नहीं रहता है, नहीं तो घी बन जाएगा। तो डाल देते हैं अदरक, प्याज, तेज पत्ता डाल लेते हैं, कर दी हूँ अभी ताव को। गाजर डाल देते हैं, का बीज भी डाल देते हैं। मटर को भी डाल देते हैं काट के। पानी डाल के पकाना है, पीसना है, तो जरूरी नहीं छोटे छोटे काट के डालना। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। पानी डाल देते हैं इसमें। डेढ़ गिलास डाल रही हूँ पानी। तो पकाना है इसमें। ढक देते हैं इसको। मिलते हैं पकने के बाद। तो उबल गया है गाजर भुट्टे का बीज, तो इसको बंद कर देते हैं और ठंडा होने के बाद मिलेंगे। ठंडी हो गई है, अब इसको पीसते हैं। अरे तेज पत्ता को नहीं पीसना है, इसका फ्लेवर आ गया है। इसका जो पानी रहेगा उसको बचा कर रखना है, उसको पकाना है। पीस लेते हैं इसको। इसमें थोड़ा पानी डाल देती हूँ, चिकना नहीं पिसाया है। फिर से पीस लेते हैं। पिसा गया है एकदम चिकना से। इसको उबालने रखते हैं और पकाना पड़ेगा इसको। और जिस पानी में उबाले थे उसी में उसको डालेंगे और पानी डालना पड़ेगा। प्यूरी को डाल देते हैं। इसको पकाना है तो इसमें और पानी डालना पड़ेगा। डेढ़ गिलास पानी और डाली हूँ इसमें। इसको पकाते हैं 5 मिनट, उबलने देते हैं इसको। उबलना स्टार्ट हो गया है और इसमें जो झाग बन रहा है ना, इसको निकाल देना है।
स्वाद के अनुसार नमक डाल रहे हैं। काली मिर्च, ये भी तीखा होता है, स्वाद के अनुसार से डालिएगा। चिली फ्लेक्स डाल देना है, उसमें बटर भी डाल देते हैं। सूप बहुत पौष्टिक है, टोमेटो है, गाजर है, कॉर्न है, तो इस लॉकडाउन में आप बनाइए और इम्यूनिटी पावर बढ़ाइए अपना। अगर आपको ज्यादा और चिकना पीसना होगा तो आप पीस लीजिएगा, पीस के छान भी सकते हैं इसको, एकदम फाइन चाहिए तो 5 मिनट और उबलने देते हैं। बन गई है सूप। आप जितना गाढ़ा रखना चाहते हैं उसी के हिसाब से रखिएगा। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देते हैं। क्रीम डालेंगे इसमें, तो पहले गैस बंद कर देते हैं। इसी चम्मच में 1 चम्मच डाली हूँ क्रीम को। ये बन गई है सूप। चलो सर्व करते हैं। सर्व करते हैं इसको। बहुत यम्मी लग रहा है। अब लॉकडाउन में आप लोग इसको बना के खाइए और जब जरूरत हो तभी बाहर निकलिए, और निकलिए तो मास्क पहन के जरूर निकलिए। कोरोना बहुत बढ़ रहा है, तो सतर्क रहिए, आप लोग सेफ रहिए। धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलते हैं।